हेलो मेरे प्यारे भाइयों। मैं आज आपको समझाने जा रहा हूँ कि सिंगल पैकेज यूनिट में कंट्रोल डायग्राम कैसा रहेगा। कंट्रोल और पावर डायग्राम जो अपने कंप्रेसर और कंडेंसर फैन मोटर को कैसे कंट्रोल करेगा। ये देखिए दोस्तों, एक सिंपल डायग्राम है। मैं सिंपल डायग्राम बनाया हूँ। इस डायग्राम के जरिए मैं थोड़ा समझाऊंगा दोस्तों। यहाँ देखिए दोस्तों, पहले है पावर डायग्राम। पावर डायग्राम में देखिए दोस्तों, यहाँ पे मेन पावर डिस्कनेक्ट स्विच 460 वोल्ट का एक डिस्कनेक्ट स्विच है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों L1 L2 L3 है। ओके, यहाँ पे एक ब्रेकर है और कंडक्टर है और ओवरलोड है, एक कंप्रेसर है। एज इट इज़ दोस्तों, ये जो कंडेंसर फैन मोटर्स है इसमें भी चाहिए दोस्तों, एक ब्रेकर चाहिए, कंडक्टर चाहिए, ओवरलोड चाहिए। फैन मोटर, ब्रेकर, कंडक्टर, ओवरलोड। यहाँ पे देखिए दोस्तों, दो कंडेंसर फैन मोटर है। दो कंडेंसर फैन मोटर, एक फैन मोटर आपके कंप्रेसर के साथ ही स्टार्ट हो जाएगा और एक कंडेंसर फैन मोटर जो है ना, फैन सिगलिंग स्विच के साथ दोस्तों आपका प्रेशर बढ़ेगा तो चालू हो जाएगा डिस्चार्ज प्रेशर। ओके, आगे देखिए दोस्तों, यूवीएम है, यूनिवर्सल वोल्टेज मॉनिटर। ओके दोस्तों, यहाँ पे L1 L2 L3 को मेज़र करेगा। ओके, कहीं पावर वगैरह ड्रॉप होगा या फ्लक्चुएशन होगा तो दोस्तों आपके यूनिट को बंद करेगा ये ऑटोमेटिकली। ओके, और आगे देखिए दोस्तों L1 L2। यहाँ पे L1 L2 में क्या है दोस्तों, कंट्रोल सर्किट पावर सप्लाई, ये ट्रांसफार्मर को जा रहा है दोस्तों। ओके, क्योंकि कंट्रोल पावर हम लोग को चाहिए ना दोस्तों, ये ट्रांसफार्मर को जाके वहाँ पे कंट्रोल पावर होकर कन्वर्ट होता है दोस्तों ट्रांसफार्मर के जरिए। और नेक्स्ट देखिए दोस्तों, इस पिक्चर में कॉन्टैक्टर है। कॉन्टैक्टर में देखिए दोस्तों L1 L2 L3 है। ओके, A1 A2 कॉइल वोल्टेज है दोस्तों है। ओके, NC नॉर्मली क्लोज, NO है दोस्तों नॉर्मली ओपन, L1 L2 L3। ओके दोस्तों, उसके बाद देखिए दोस्तों ओवरलोड। ओवरलोड में देखिए दोस्तों L1 L3 L2 L3। ओके, ये तीन स्टंट है दोस्तों। ये तीनों स्टब्स यहाँ पे आके लगेंगे दोस्तों। ओके, और दूसरा देखो, ये रीसेट बटन है, इसका एक स्टॉप बटन है और ये एम्पेयर सेटिंग है दोस्तों। ओके, एम्पेयर सेटिंग करने वाला ये NC है, ये दो NO है, L1 L2 L3। यहाँ से डायरेक्ट आप कंप्रेसर को लेके जाना है दोस्तों। ओके, अभी चलते हैं दोस्तों यहाँ पे कंट्रोल डायग्राम में। कंट्रोल डायग्राम यहाँ पे देखिए दोस्तों, वन बाय वन देखते हैं हम लोग। मैंने बताया ना L1 L2 L3। अभी यहाँ पे 460 वोल्ट है दोस्तों। ओके, यूवीएम में यूनिवर्सल वोल्टेज मॉनिटर। ओके, यहाँ पे ट्रांसफार्मर है। ट्रांसफार्मर को 460 वोल्ट कहाँ से है दोस्तों, ये ट्रांसफार्मर को 460 वोल्ट हम लोगों ने यहाँ से लिया था। ओके, यहाँ से L1 L2 से ये जो है ना दोस्तों L1 L2 सीधा हम लोगों ने लाया ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर L1 L2 दिए दोस्तों 460 वोल्ट, ये कन्वर्ट किया हम लोग को 230 वोल्ट। ओके दोस्तों, 230 वोल्ट में देखिए दोस्तों एक फ्यूज़ डाला हमने, एक लेके गया फ्यूज़ कहाँ पे, यूएम में। यूएम में क्या दोस्तों, एक नॉर्मली क्लोज एंड ओपन रहेगा दोस्तों। ओके, एक कॉमन रहेगा, एक क्लोज रहेगा। ओके, एक कॉमन से चला गया दोस्तों, आपके 3 फेज करेक्ट रहेंगे ना दोस्तों, ये क्लोज पोजीशन पर रहता है दोस्तों। ओके, ये 3 फेज में कुछ भी आपका इफेक्ट हो जाएगा, वोल्टेज ड्रॉप हो जाएगा, ये ऑटोमेटिकली ओपन हो जाता है दोस्तों। ओके, अभी क्लोज है, आपका पावर नॉर्मल है दोस्तों। ये यहाँ से दोस्तों सीधा ECB में आ रहा 230 वोल्ट फ्यूज से। और दूसरा देखो दोस्तों, ECB चलने के लिए 230 वोल्ट भी चाहिए आपको, 24 वोल्ट भी चाहिए। 24 वोल्ट इसके रिले चलते हैं दोस्तों। ओके, ECB के अब 24 वोल्ट कन्वर्ट करने के लिए और दूसरा ट्रांसफार्मर बिठाया दोस्तों। यहाँ पे देखें दोस्तों, ये 230 वोल्ट लेके गए यहाँ पे हम लोग, यहाँ पे फ्यूज़ बिठाए, यहाँ पे फ्यूज़ बिठाए, 230 वोल्ट है इन, 24 वोल्ट आउट है दोस्तों। ओके, और यहाँ पे देखिए दोस्तों, वोल्टेज मॉनिटर में आपको दो इंडिकेशन रहेगा। ओके, यहाँ पे बताएगा ग्रीन इंडिकेशन, नॉर्मल रहेगा तो ग्रीन इंडिकेशन बताएगा दोस्तों आपको। अभी देखिए दोस्तों, कंप्रेसर चलने के लिए क्या क्या चाहिए हम लोग को, पहले देखते हैं हम लोग। ये कंप्रेसर का आउटपुट है। इससे पहले देखिए दोस्तों, कंप्रेसर चलने के लिए हम लोग को HP, LP, फैन साइकिलिंग, ओके, कंडेंसर फैन मोटर्स। अब HP से देखिए दोस्तों, पहले कहाँ गया, ओवरलोड पे गया। ओवरलोड पे नॉर्मल रहेगा ना दोस्तों, ओवरलोड पे जो अपना एम्पियर सेटिंग नॉर्मली क्लोज रहेगा दोस्तों ओवरलोड पे। तो नेक्स्ट जाएगा दोस्तों पावर सप्लाई यहाँ से SSPS को। SSPS देखिए दोस्तों, सॉलिड स्टेट प्रोटेक्टिव सिस्टम। ये इंटरव्यू में मैक्सिमम पूछा जाता है दोस्तों, SSPS क्या है बोल के। ओके, ये कंप्रेसर प्रोटेक्शन रिले है दोस्तों। एक यहाँ देखिए दोस्तों, SSPS मैंने बनाया है, एक छोटा सा SSPS बनाया हूँ दोस्तों, कंप्रेसर के टर्मिनल के अंदर लगे रहता है। ओके,
ये T1 T2 इसको बाहर से पावर देना पड़ेगा दोस्तों 230 वोल्ट। ओके, 230 के रहते हैं दोस्तों, कैरियर के 24 के भी है। ओके, वहाँ पे पावर इनपुट कितना है दोस्तों उसके हिसाब से। ये देखिए दोस्तों S2 S1 जो है ना दोस्तों थर्मल ओवरलोड इंटरनल। ओके, थर्मल ओवरलोड है दोस्तों इंटरनली कंप्रेसर को। और यहाँ देखिए दोस्तों M2 M1, ये देखिए दोस्तों ओवरलोड से जो आ रहा ना दोस्तों, यहाँ पे बता रहा हूँ, ओवरलोड से सीधा M1 M2 पे गया है दोस्तों। ओके, कहाँ पे है आपके SSPS M1 M2, ये नॉर्मली क्लोज रहेगा दोस्तों, नॉर्मली सही है, इंटरनल टेम्परेचर नॉर्मल है आपका वाइंडिंग टेम्परेचर। तो जब जाएगा दोस्तों HP पे हाई प्रेशर पे, हाई प्रेशर भी नॉर्मल रहेगा ना दोस्तों, रिटर्न आएगा HP रिले को एनर्जाइज करेगा दोस्तों। ओके, और जाए दोस्तों LP में सीधा डायरेक्ट LP है दोस्तों, LP से LP रिले एनर्जाइज होगा। ओके, नॉर्मल LP रहेगा तो, लो प्रेशर रहेगा तो दोस्तों ब्रेड नॉर्मल वो ओपन हो जाएगा दोस्तों। ओके, और फैन साइक्लिंग स्विच में देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने बताया था एक फ़ैन डायरेक्ट कंप्रेसर के साथ ही चलेगा। जब कंप्रेसर ऑन हो जाएगा और कंडेंसर फैन मोटर चलेगा। मोटर थर्मल ओवर प्रोटेक्शन है दोस्तों एक। ओके, ये मोटर के अंदर देखो तो 3 फेज है समझो दोस्तों, 3 फेज में L1 L2 L3 3 वायर रहेंगे आपके पास। ओके, उसके साथ ही साथ 2 वायर एक्स्ट्रा दिए रहते हैं दोस्तों। ओके, थर्मल ओवरलोड के, वो 2 वायर को ये लगाना है दोस्तों। ओके, वहाँ पे। और OLR जो है ना दोस्तों, ये कंडेंसर फैन मोटर का NC में लगे रहता है दोस्तों। ओके, OLR पे NC में लगा मेरे डायरेक्टली फैन मोटर कॉन्टेक्टर कोयल वोल्टेज को A1 A2 को चला जाएगा दोस्तों। ये न्यूट्रल बाहर से लिया हुआ है दोस्तों। ओके, उसके बाद देखिए दोस्तों दूसरा जो कंडेंसर फैन मोटर है वो आपके प्रेशर पे चलेगा। अभी मान के चलिए दोस्तों प्रेशर सेटिंग आपकी 180 PSI और 200 PSI जितना भी है उतना रीच हो गया तो ये फैन साइक्लिंग स्विच नॉर्मली क्लोज हो जाएगा दोस्तों। ओके, जब मेरे मोटर प्रोडक्शन पे जाएगा, ओवरलोड पे जाएगा, फैन मोटर कॉन्टेक्टर पे जाएगा दोस्तों, जब आपका फैन मोटर चलेगा। ओके, डिस्चार्ज प्रेशर पे डिपेंड है दूसरा फैन। ओके दोस्तों, फैन साइक्लिंग स्विच एक फैन है ना दोस्तों डायरेक्ट है, एक फैन डिस्चार्ज प्रेशर पे डिपेंड है। ओके दोस्तों, अब एक यूनिट को हम लोग ट्रबल शूट करने के लिए क्या क्या चाहिए दोस्तों यूनिट ऑफ होने के बाद। ये देखिए दोस्तों एक सर्किट ब्रेकर है, कंप्रेसर है, कंप्रेसर कॉन्टेक्टर, क्रैंकेस हीटर भी है दोस्तों, कंप्रेसर, ECB इलेक्ट्रॉनिक्स कंट्रोल बोर्ड, फ्यूज, फैन साइक्लिंग स्विच, कंडेंसर फैन मोटर, ओवरलोड, हाई प्रेशर लो प्रेशर स्विचेस, SSPS सॉलिड स्टेट प्रोटेक्टिव सिस्टम, थर्मल ओवरलोड प्रोटेक्शन, यूनिवर्सल वोल्टेज मॉनिटर। ये इतनी चीज़ों की ज़रूरत है दोस्तों। इसको देखिए दोस्तों, आप कौन से भी यूनिट को भी ट्रबल शूट करने जाते हैं 1 बाय 1 आप चेक करना है। 1 बाय 1 क्या चेक करेंगे दोस्तों, पहले तो आप पावर चेक कर लो दोस्तों, पावर आ रहा नहीं आ रहा। ओके, पावर आने के बाद दोस्तों सीधा UM में जाओ, UM में भी एक बार चेक करो पावर। उसके बाद ये नॉर्मली क्लोज है नहीं, देखो दोस्तों। ओके, उसके बाद सीधा आ जाओ दोस्तों ट्रांसफार्मर के पास, ट्रांसफार्मर में देखो दोस्तों पावर आ रहा है नहीं आ रहा। और दोस्तों ये सब कुछ सही रहेगा ना दोस्तों, यहाँ पे देखिए दोस्तों आपका जो भी अब यूनिट ट्रिप मारेगा या लॉग आउट होगा, LP का LP इंडिकेशन आएगा, HP का HP का इंडिकेशन आएगा, लॉग आउट का लॉग आउट इंडिकेशन है। लॉग आउट का इंडिकेशन आए तो आपका यूनिट पूरा शट डाउन है दोस्तों, एज इट इज़। ओके दोस्तों, आपने ट्रबल शूट करने से पहले देखिए दोस्तों 1 बाय 1 चेक करना है। अभी HP का इंडिकेशन आ गया ना दोस्तों, HP का इंडिकेशन आ गया तो HP बोल के नहीं समझना दोस्तों, ओवरलोड में भी इफेक्ट हो सकता, SSPS भी नहीं चल सकता आपका, HP भी नहीं चल सकता दोस्तों। ओके, ये तीनों भी आप चेक करना है 1 बाय 1। ओके दोस्तों, अब ओवरलोड चेक करने के लिए सीधा क्या करना है दोस्तों, आप एम्प्स देखना है। ओके, एम्पेयर सेटिंग सही है या नहीं है। ओके, उसके बाद दोस्तों SSPS चेक करना रहे तो सॉलिड स्टेट प्रोटेक्टिव सिस्टम, डायरेक्टली यहाँ पे आना है दोस्तों SSPS में। इसको T1 T2 को थ्रू 230 वोल्ट आ रहे नहीं आ रहे, 230 या 24 जो भी है दोस्तों, और थर्मल ओवरलोड और M1 M2 यहाँ से इन हो गया, यहाँ पे आउट हो रहा नहीं हो रहा, ये देखना है दोस्तों। इसमें भी एक इंडिकेशन रहता है दोस्तों, ग्रीन और रेड लाइट। ओके, नो इशू। और बाद में HP स्विच चेक करना है दोस्तों, HP स्विच भी नॉर्मल है दोस्तों। ओके, ये तीनों में ही इशू रहेगा दोस्तों, HP का अलार्म आएगा, LP का डायरेक्ट देखो दोस्तों प्रेशर है नहीं है। ओके, कंडेंसर फैन मोटर HP में चल रहा मतलब फिर कंडेंसर फैन मोटर का भी इशू रहता है दोस्तों, कभी कभी कंडेंसर फैन मोटर नहीं चलते रहते, वो भी मोटर प्रोटेक्शन चेक करो, ओवरलोड चेक करो, फैन मोटर कॉन्टेक्टर चेक करो दोस्तों, कोयल वोल्टेज आ रहा है नहीं आ रहा। ये न्यूट्रल बाहर से लिया हुआ है दोस्तों उसको। ओके, ये डिस्चार्ज प्रेशर के लिए।
और देखिए दोस्तों ये सब नॉर्मल हैगा, तो जब कंप्रेसर को कमांड मिलेगा, ओके, एवरीथिंग विल बी नॉर्मल, ओके। जब कंप्रेसर को कमांड जाएगा A1 A2, ओके, ये कोयल वोल्टेज है दोस्तों, A1 A2 कोयल वोल्टेज है, ये NO बोल के लिखा हूँ दोस्तों। यहाँ पे हीटर के वायर आते हैं दोस्तों, कंप्रेसर हीटर के वायर्स, ओके। बाद में कंप्रेसर आपका एनर्जाइज होगा दोस्तों, ओके। ये कंडेंसर फैन मोटर है दोस्तों। देखिए दोस्तों सिंपल है ट्रबल शूट करने से पहले, और बी केयरफुल अबाउट जब ट्रबल शूट करते टाइम पे दोस्तों, ग्लोव्स मस्ट एंड शुड प्रॉपरली पहन लेना है दोस्तों, ओके, इलेक्ट्रिकल ट्रबल शूट करते वक्त, ओके। ठीक है दोस्तों, थैंक यू।